की धारा में बहता, नारी सौंदर्य में रहता, सभी रसों का है ताज। चाहे हो नाट्य या कला की बात, नर नारी के प्रेम में बहता बन अलौकिक शक्ति, इससे ही होती है अनुपम सौंदर्य की सृष्टि। अनुपम सौंदर्य की सृष्टि, अनुपम सौंदर्य की सृष्टि, यह है श्रृंगार रस जो सभी के जीवन को प्रेम रस से भर देता है। इसे रसों का राजा राजरस भी कहा गया है। यह प्रेम, कला व सुंदरता का प्रतीक है। आम शब्दों में इसका अर्थ बाहरी सजावट के सामान से लिया जाता है, पर यह प्राकृतिक सौंदर्य में भी रहता है। श्रृंगार रस के रूपों में ऋतुओं का आगमन, गहनों की खनक, रिश्तों में प्रेम की नाजुक डोर व मधुर बोली शामिल है। यह रस मनुष्य के लिए ही नहीं बल्कि देवी देवताओं के जीवन में भी महत्व रखता है। श्रृंगार और नारी का संबंध तो इतिहास के पन्नों में मिलता है। यह रस नारी की नारीत्व से पहचान कराकर उसे संपूर्णता का एहसास दिलाता है। रात सुबह की किरणों की दीवानी ना होती। क्या अर्थ होता प्रेम का अगर राधा कृष्ण की प्रेम कहानी ना होती। नारी की बिंदिया में पूरी पृथ्वी है समाई, पायल व कंगन की छन छन जैसे बजती हो शहनाई। कमर बंद है उसका पारिवारिक बंधन का प्रतीक, काजल की गहराई जीवन को बनाती है सटीक। कानों के झुमके जीवन धारा को दर्शाते, गजरे व मेहंदी की महक जीवन में शालीनता लाते। मोह प्रेम और सुंदरता के भाव ये रस जगाए, नारी रूप को अति मनोरम ये रस ही बनाए। कृष्ण राधिका की लीलाएं रास मधुर दर्शाएं, स्त्री संपूर्ण है जिस रस से वह श्रृंगार रस कहलाए। श्रृंगार रस कहलाए, श्रृंगार रस कहलाए। कारी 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 अंधियारी थी रात, एक दिन की बात, जब सघन गगन से घन न न न न न गरज उठी। सावन की घटा घूंघट में छुपा कर चपल चपल बिजली की छटा, एक नार करके सिंगार, एक नार तीखी तलवार, या थी वो कटार करके सिंगार, चली उस पार जहां थे उसके किसन मुरार। चमक झुम झुम रमक झुम झुम चमक।
ब्रज श्रृंगार श्री राधा रानी दिव्य मनोहर सुगर सुहानी निरख निरख छवि मन हर्षाए थिरक थिरक ब्रिज धाम ये गाए गौर बर निकाला अष्टम के बदला में जस बिजली चमके सुंदर सुगर सहज मनहारी ब्रिजबाला बिजबान दुलारी नट वर नंद लाला रे राधा के संग